अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करना कि सारे भैन भरा खुशबाश हसो, अल्लाह पाक ने हिफ्ज़ो ईमान चसो। मैं हसन शबीर तुसा तकने पे अपना फैमिली यूट्यूब चैनल हसन शबीर ऑफिशियल जी जनाबे वाला आज एक नई वीडियो के निशानी खिदमत हाज़िर है। आज नी वीडियो जी है ना अपने ग्रानी उसी तो इस तो पहला जेरे भैन भरा सारे चैनल पर ने उन्होंने लाजमी रिक्वेस्ट है कि सारे चैनल की सब्सक्राइब करो तो बेल आइकन ने बटन के प्रेस करो। तो शुरू करने हैं आज नी नई वीडियो। चला जी चेक कर सकने सो सब तो पहले माशाल्लाह मौसम जो है ना वो इंतहाई खूबसूरत है। तो माशाल्लाह बराने रहमत ना इंशाअल्लाह नज़ूल होसी। बाकी इस साइड पर अगर तक सकना होता है सावन का महीना आया, हर तरफ सब्ज़ा ही सब्ज़ा ते कुछ खाना बदोश जेरे बकरवाल उन्होंने भेडो ले लो ते बकरो वो इत्थे तक बारियां चुगने पे माशाल्लाह मैं ना कि क्या ही खूबसूरत व्यू है। तो उस साइड पर एक निक्का खाना बदोश मौजूद है जुलसा उसने सलाम दुआ कर सा पहले मैं कि इन्होंने बकरियां ना व्यू चेक कराने माशाल्लाह चेक करो बहुत ही प्यारा तो खूबसूरत व्यू है माशाल्लाह चेक करो। इसने विच कुछ माड़ियां भी बकरियां मौजूद हैं तो माशाल्लाह चेक करो बहुत ही खूबसूरत। इस साइड पर बकरियां चेक कर सकने हो सो ते उस साइड पर ले लो जरा चुवीरे तो माशाल्लाह ये निक्का जा बच्चा चेक करो माशाल्लाह। इधर चेक करो तो मौसम में आना कि मौसम ने क्या ही बात है, बहुत खूबसूरत मौसम। हाँ जी माशाल्लाह बाकी चेक करो तक सकना सो कि ले ले चुगने पे माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत व्यू है माशाल्लाह चेक कर सकने सो बहुत ही खूबसूरत व्यू माशाल्लाह चेक करो। हर साइड पर सब्ज़ा ही सब्ज़ा है, इस साइड पर ले ले जरे वो चुगने पे माशाल्लाह जुलना जरा उस बच्चा उसने ना निकाल करने ये माशाल्लाह लेला चेक करो ये यार लेला कोई लीडर ही लगता पता नहीं क्या डरना पाया। हाँ जी माशाल्लाह चेक कर सकते सबके बारिश जरी है ना वो आएगी। बाकी है कि इन्होंने बकरियां होने जगह मोड़ना पैना कि वापस कार खर्ची माशाल्लाह चेक करो। हाँ जी माशाल्लाह बाकी है चेक कर सकते सो के भेडो जरे चढ़ने पे ते बाकी बकरियां वगैरह इन्ना जोदियां ते सना निका ही मौजूद है। इसने को जुलने सलाम दुआ करने हाँ जी माशाल्लाह बाकी असा इस निक्के गया है कि वीडियो बना सकता है ना लेकिन निक्का आना मैं शर्म मचनी मिकी तो बाकी माशाल्लाह चेक करो इन्होंने बकरियां वगैरह माशाल्लाह अल्लाह पाक इन्होंने नसीब करे माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत व्यू है। निक्के बुलाने हो मतलब कल ओ छोटू निक्का नहीं सुनना पाया जी आना मैं वीडियो नहीं बनानी मैनू शर्म आती है। तो बाकी माशाल्लाह व्यू चेक करो ए तक माशाल्लाह जी इस अजर की चढ़ना पे दो पड़ा है माशाल्लाह तो इस पूरे अजर की चढ़ने पे माशाल्लाह चेक करो बहुत ही खूबसूरत व्यू है माशाल्लाह। हाँ जी माशाल्लाह बाकी चेक करें बारिश भी है जरा शुरू हुई थी। बाकी मैं आके चलो आज किया ना आपने चढ़ा बाकी अपना जो है शौक है उसमें व्यू कर चलो माशाल्लाह। बाकी चेक कर क्या सब कुछ लक्के कबूतर रखे हुए
तो बारिश भी जी स्टार्ट होएगी। बाकी है कि इन्होंने दाना वगैरह बाने तो फिर जो सा बाकी जो बकरियाँ भी लौटा मंझा सा पट्ठा ही कपड़ा पे सीखे हैं कि बारिश अचानक ही स्टार्ट होगी। बाकी है कि पहले तो चलो बड़ा पाई अच्छा कम पर वो पट्ठा कपी है, लेकिन आज जो कम पर है आज असा का आ गया सो आज जाना। बाकी है कि दाना वगैरह बाने हाँ जी माशाल्लाह। बाकी चेक करो कि कबूतर जो सारे दाना चुगने पे तो बाकी बड़ा ने रहमत जी वो भी स्टार्ट होगी माशाल्लाह। चेक करो माशाल्लाह। हाँ जी माशाल्लाह चेक करो माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत कबूतर है। इन्हें ब्लैक टेल तो वाइट है सिर्फ। बाकी रेड टेल आंदे से वो मरी गया तो एक जोड़ा से वो सारे बहुत ही अजीज़ भाई है वो मंगने से उन्हें की दे छड़िया। तो माशाल्लाह चेक करो। बाकी है कि बारिश भी जरा काफ़ी तेज़ होएगी तो माशाल्लाह इन्होंने असा केज पिंजरा वगैरह बनाया हुआ जिसने ये राती उन्हें माशाल्लाह चेक करो। हाँ जी माशाल्लाह। बाकी छत पर आए सो तो अचानक ही जरा ना ऊपर आने रहमत स्टार्ट होगी तो माशाल्लाह चेक करो बहुत ही प्यारा व्यू है सारे कराना माशाल्लाह। उस साइड पर असा अपने कबूतर की दाना वगैरह पाया तो हूँ बादशाह जुलना पे सी अपनी बकरियां की भी लौड़ना पे सी तो जुल्ले नीचे बकरियां ना कोई अता पता करने की केड़ी जगह पड़ी है। हाँ जी माशाल्लाह चेक कर सकते सो कि बारिश तो बाद जरा मौसम है ना वो हो गया बहुत ही सोना। तो साना सुफियान साहब मौजूद है इन्हें गलबात करने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सूफी साहब क्या हाल है? शुक्र अल्लाह जी तुम और सुनाओ शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। क्या गपशप है? दुआ जी तुम सुनाओ। ये दसो कि मौसम कैसा हो गया? मौसम माशाल्लाह बहुत प्यारा है, बारिश हुई हल्की फुल्की है, गर्मी सी माशाल्लाह मौसम बड़ा प्यारा है। अच्छा तो बारिश को जाने 5-10 मिनट ही हुई लेकिन ये आके थोड़ी ठंडक करेगी। ठंडक करेगी माशाल्लाह बहुत गर्मी से फिर आज सावन लगा उसने पता सामने नेंडा। हाँ जी बिल्कुल जिस तरह सुफियान साहब ने बताया कि ये महीना है सावन ना तो सावन ना जरा महीना होना उसने हब्बस बहुत ही ज़्यादा होनी। तो बाकी अक्सर कि ग्राना व्यू चेक कराने माशाल्लाह चेक करो कि बारिश तो बाद हर चीज़ है ना जी वो खूबसूरत सरसों सब्ज़ और शादाब होगी। आखिर क्या कि वीडियो ना एंडिंग करी कि ना इंशाल्लाह अगर ज़िंदगी वफा की तो मिलसा भैन भरा नाल एक नई वीडियो नाल। हुण दियो इजाज़त फ़ी अमानिल्लाह।